हाई वोल्टेज विद्युत तार गिरने से मिक्सर मशीन जली, विद्युत आपूर्ति ठप। विद्युत उपकेंद्र शंकरपुर के ग्राम पंचायत बिसेनपुर में दोफड़ा राम जानकी संपर्क मार्ग पर शनिवार की रात करीब 8 बजे सड़क के किनारे विद्युत पोल के हाई वोल्टेज तार टूटकर गिरने से सड़क किनारे खड़ी मिक्सर मशीन जल गई। रविवार को शाम तक विद्युत आपूर्ति बहाल नहीं किया जा सका है, जिससे पूरे गांव का विद्युत सप्लाई पूर्ण रूप से ठप है। विद्युत उपकेंद्र शंकरपुर के ग्राम पंचायत बिसेनपुर में दोफड़ा राम जानकी संपर्क मार्ग के बगल गड़े विद्युत पोल से शनिवार को बीती रात करीब 8 बजे हाई वोल्टेज का तार टूटकर सड़क किनारे खड़े मिक्सर मशीन पर गिर गया, जिससे मिक्सर मशीन जलने लगा, जिसमें ज़ोर ज़ोर से तड़तड़ाहट की आवाज़ निकलने लगी। आवाज़ सुनकर आसपास के लोग इकट्ठा हो गए। लोग मिक्सर मशीन जलने का नज़ारा दूर से ही देख रहे थे, क्योंकि हाई वोल्टेज विद्युत तार का कुछ हिस्सा सड़क पर गिरा हुआ था, इसलिए पास जाने के लिए कोई हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। ग्राम प्रधान धर्मेंद्र कुमार चौधरी ने बताया कि गांव के बगल स्थित एक संविदा कर्मी लाइनमैन को बुलाकर गांव का विद्युत सप्लाई कटवा कर तार को रास्ते से हटाकर बगल कर दिया गया है। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि रविवार को सुबह तार गिरने की सूचना विद्युत उपकेंद्र शंकरपुर के जेई को दे दिया गया था, लेकिन 20 घंटे का समय बीत जाने के बाद भी तार को सही नहीं कराया गया, जिससे पूरा गांव का विद्युत आपूर्ति पूर्ण रूप से ठप है। इस संबंध में अपर अभियंता नादिर सिद्दीकी ने बताया कि इसकी सूचना मुझे नहीं थी, अब जानकारी हो गई है, इसकी जांच पड़ताल करवाकर जल्द ही सप्लाई बहाल किया जाएगा। क्या नाम है आपका? कन्हैया लाल। क्या परेशानी है? तार कब गिरी है? ये रात को 1 बजे रात को गिरा है जी। कैसे घटना हुआ है? ये जो है थोड़ा चटचटाहट उसके वजह से चटचटाहट हुआ, तार वो पथरी से कट के गिर गया था वहाँ से जी पिछले खंभे से। पूरा ये मशीन हम लोग शाम को 8 बजे लोडिंग करके आए। हमको न्योता करने जाना था ब्रह्मभोज में, मशीन करा करके हम लोग गए तो रात में ये घटना घटी है। तो रात में हम लोग सूचना भी दिए थे, फोन भी कर रहे थे कि लाइट कहाँ सूचना दिए थे? अमरनाथ लाइनमैन को बात किया जा रहा था जो यहाँ मनवा का है। तो सूचना दिया गया तो फ़ोन नहीं उठाए, तो फिर प्रधान जी हमारे मौके से बात किए। किससे बात किए थे? अब प्रधान जी जिस हिसाब से बात किए थे, तो अब रात में फिर लाइट कटा। लेकिन हमारा टायर तक गया, जल गया पीछे से। जी। मशीन पूरा जल गया लाइट से। तो अभी तक कोई यहाँ आया नहीं? नहीं, तार सही करना।